हेलो दोस्तों, एसके मेडिकल चैनल में आपका स्वागत है। यह वीडियो केवल दवाइयों की जानकारी के लिए है। दवाइयाँ हमेशा डॉक्टर के परामर्श पर ही लेनी चाहिए। आज मैं लेकर आया हूँ सिरप बेनाड्रिल। यह जॉनसन्स एंड जॉनसन्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की है। कंटेंट की बात करें तो इसमें ईच 5 ml में डाइफेनाहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड 14.08 mg होता है, जो एंटी एलर्जिक है। अमोनियम क्लोराइड 138 mg होता है, जो कि बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है। सोडियम साइट्रेट 57.03 mg होता है, जो कफ को पतला करता है। और एथेनॉल होता है, जो कि 0.2625 ml होता है। यूज़ की बात करें तो बेनाड्रिल सिरप 4 कंटेंट की कॉम्बिनेशन दवाई है। बेनाड्रिल सिरप का उपयोग खांसी, सर्दी और गले में खराश को ठीक करने के लिए किया जाता है। यह एंटी एलर्जिक लक्षण जैसे रनिंग नोज, स्टफी नोज, छींके आना, आंखों से पानी आना और कंजेशन व स्टफीनेस में हेल्प करती है। यह सिरप नाक, फेफड़े व सांस की नलियों के बलगम को पतला करती है और बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है। डोज की बात करें तो बेनाड्रिल सिरप की डोज मरीज की एज, हाइट, वेट व मरीज की कंडीशन पर निर्भर करती है। नॉर्मली यह सिरप 2 साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं देनी चाहिए। 2 से 5 साल के बच्चों को 2.5 ml, 6 से 12 साल के बच्चों को 5 ml दिन में 2 बार या 3 बार भी दी जा सकती है। और एडल्ट डोज 10 ml दिन में 2 बार या 3 बार तक दी जा सकती है। सिरप को खाने के पहले या बाद में ले सकते हैं। बचाव की बात करें तो बेनाड्रिल सिरप के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। हार्ट, किडनी, लीवर, अस्थमा, डिप्रेशन, एलर्जी, प्रेग्नेंट मदर, ब्रेस्ट फीडिंग मदर, इन सबको डॉक्टर के परामर्श पर ही लेनी चाहिए। सिरप के यूज के बाद ड्राइव व मशीनरी काम 4 से 6 घंटे तक नहीं करना चाहिए। प्राइस की बात करें तो इसमें 50 ml की बोतल है मेरे पास, जिसका प्राइस 66 रुपये है। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो बेनाड्रिल सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे नींद आना, चक्कर आना, पेट में दर्द होना, एलर्जी होना, घबराहट होना आदि देखने को मिल सकते हैं। उम्मीद आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। हेल्थ और मेडिसिन से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।